आपका नाम बताएंगे प्लीज? डॉसन, रोज डॉसन। सुनो रोज, तुम जरूर बचोगी, तुम जिंदा रहोगी। तुम्हारे बहुत सारे बच्चे होंगे, तुम उन्हें बड़ा होते देखोगी। तुम बूढ़ी होकर मरोगी चैन से। पर अब आपको पता है कि कोई जैक डॉसन था जिसने मुझे जिंदगी दी, जिंदगी ही नहीं जीने की आस भी जगाई। उसकी तस्वीर भी नहीं मेरे पास,